I am Deepshika Lalwani and today I am going to teach you our next topic, that is coordination. So we'll start. Although we have studied 5 functions, right? अपन 5 functions जो मैनेजमेंट के हैं, प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, स्टाफिंग, डायरेक्टिंग एंड कंट्रोलिंग, अपन ऑलरेडी स्टडी कर चुके हैं, राइट? सो देयर इज़ वन मोर फंक्शन जिसको हम कोऑर्डिनेशन बोलते हैं. क्या बोलते हैं? कोऑर्डिनेशन. कोऑर्डिनेशन एक कोई सेपरेट फंक्शन नहीं है, ठीक है? वो एक सेपरेट फंक्शन नहीं है, बट वो एसेंस है ऑफ मैनेजमेंट प्रोसेस. एसेंस क्या होता है? एसेंस क्या होता है? क्वालिटी और बीइंग सो इम्पॉर्टेंट, समथिंग विच इज़ वेरी इंपॉर्टेंट फॉर मैनेजमेंट, दैट इज एसेंस. ठीक है, इन सिंपल लैंग्वेज जो चीज़ बहुत इंपॉर्टेंट होती है किसी भी चीज़ के लिए, दैट इज एसेंस. तो ये कोऑर्डिनेशन एक एसेंस ऑफ मैनेजमेंट प्रोसेस है. इट्स अ प्रोसेस ऑफ सिंक्रोनाइजिंग एक्टिविटीज. यहाँ पर एक वर्ड लिखा है, सिंक्रोनाइजिंग एक्टिविटीज ऑफ वेरियस पर्सन इन द ऑर्गेनाइजेशन. तो सिंक में लाना, बोलते हैं एक ही चीज एक ही डायरेक्शन में वर्क करे, है ना? सिंक में एक ही डायरेक्शन में वर्क करें. मतलब जैसे अगर ये एरो आ रहे हैं हमारे पास, ठीक है, ये एरो सब एक ही जगह मूव करें, किसके लिए? गोल को अचीव करने के लिए. अगर यही एरो एक इस तरफ आ रहा है, एक ऊपर जा रहा है, एक साइड में जा रहा है, तो ये सिंक है क्या? नहीं. ये कोऑर्डिनेशन भी यहाँ पर नहीं हो रहा. तो हमें सिंक्रोनाइज करना है सारी एक्टिविटीज को, ताकि हमारा क्या अचीव हो जाए? अल्टीमेट गोल. जैसा मैंने आपको बताया था कि मैनेजमेंट में आप कुछ भी करते हैं, इट्स फॉर द अचीवमेंट ऑफ ऑर्गेनाइजेशनल गोल. एंड वन मोर डेफिनेशन इज देयर, दैट इज कोऑर्डिनेशन इज एन ऑर्डरली अरेंजमेंट ऑफ ग्रुप एफर्ट्स टू प्रोवाइड यूनिटी ऑफ एक्शन इन ऑर्डर टू अचीव कॉमन पर्पस. और वर्ड से देखेंगे, कोऑर्डिनेशन क्या है? ऑर्डरली अरेंजमेंट. एक प्रॉपर ऑर्डर में उसको अरेंज करना, सबके एफर्ट्स को अरेंज करना, ताकि यूनिटी ऑफ एक्शन हो, सब एक जैसा काम करें, ताकि उनका जो मेन मोटिव है, मेन पर्पस है, मेन गोल है, वो अचीव हो जाए. राइट? क्लियर? अब कोऑर्डिनेशन को, नेक्स्ट क्वेश्चन विच अराइजेस इज, कोऑर्डिनेशन इज नोन एज एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. व्हाई? क्यों बोलते हैं? It's not a separate function, I have told you, but the essence. Why? Because due to following 2 reasons, that is coordination is needed in all management functions. सारे management functions में चाहिए, चाहे वो planning, organizing, staffing, directing, controlling, कोई भी function हो, और हर level पे चाहिए, whether it is top level, middle level और lower level. अब first planning में देखें coordination क्यों चाहिए. अपन plans बनाते हैं, ठीक है, पूरा प्लान बनाते हैं, ओवरऑल प्लान ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड डिपार्टमेंट के प्लान्स बनाते हैं. ऑब्जेक्टिव्स हैं, रिसोर्सेज हैं, तो ऑब्जेक्टिव, रिसोर्सेज, प्लान सबको क्या करना है? कोऑर्डिनेट करके चलना है. ठीक है, ऐसा नहीं मेरे रिसोर्सेज वेस्ट हो रहे हैं, नहीं. प्रॉपर कोऑर्डिनेशन हर चीज़ के बीच में होना चाहिए. अगर रॉ मटेरियल एक्सेस नहीं होना चाहिए, अगर कोई ह्यूमन रिसोर्स है या कोई भी एम्प्लॉय वो एक्सेस में इलेक्ट्रिसिटी यूसेज ज़्यादा कर रहा है या रिसोर्सेज का वेस्टेज कर रहा है, तो प्रॉपर कोऑर्डिनेशन नहीं है. कुछ जो वर्कर्स हैं वो प्लान्स के अकॉर्डिंग वर्क नहीं कर रहे, राइट? तो कोऑर्डिनेशन है ही नहीं यहाँ पे. सो ओवरऑल प्लान जो है, कोऑर्डिनेशन इज बेसिकली रिक्वायर्ड बिटवीन ओवरऑल प्लान ऑफ द ऑर्गेनाइजेशन एंड वट एवर डिपार्टमेंटल प्लान्स आर देयर, वट एवर ऑब्जेक्टिव्स आर देयर, वट एवर रिसोर्सेज आर देयर, देयर शुड बी कोऑर्डिनेशन अमंग दैम. नेक्स्ट इज ऑर्गेनाइजिंग, राइट? अच्छा देखो, एक एग्जाम्पल देते हैं प्लानिंग में ही, अगर आपको नहीं समझ में आया तो. प्लानिंग में ऐसे एग्जाम्पल देते हैं, सपोज कोऑर्डिनेशन जो है वो एक प्रोडक्शन डिपार्टमेंट प्लान्स और सेल्स डिपार्टमेंट के बीच में होना चाहिए. सेल्स डिपार्टमेंट के जो टारगेट्स हैं, ऑब्वियस है जब तक प्रोडक्शन नहीं होगा तो सेल्स कहाँ से होगी? सेल्स नहीं होगी तो परचेस नहीं होगी, तो आपस में लिंक है. तो आपस में अगर कोऑर्डिनेशन ही नहीं होगा, सबके प्लान्स एक जैसे नहीं होंगे, एक जैसे इन द सेंस अपने अपने अकॉर्डिंग उस ऑब्जेक्टिव को अचीव करने के लिए अगर वो प्लान्स नहीं बनाएंगे, सो वो टारगेट अचीव नहीं होगा. सो दैट्स द मेन एग्जाम्पल ऑफ प्लानिंग. नेक्स्ट इज ऑर्गेनाइजिंग. अब कोऑर्डिनेशन यहाँ पर रिसोर्सेज के बीच में चाहिए और जो एक्टिविटीज़ हो रही है, ठीक है, द रिसोर्सेज एंड द एक्टिविटीज विच आर टू बी परफॉर्म, उनके बीच में कोऑर्डिनेशन चाहिए. एंड फॉर असाइनिंग अथॉरिटी, रिस्पॉन्सिबिलिटी एंड अकाउंटेबिलिटी, वी नो the terminologies, right? Authority means power, responsibility means duty and accountability means to whom you are answerable. काम करने के बाद आप किसको आंसर करोगे. Let's take an example. If there is a finance manager, ठीक है, it's given authority to raise funds, उसको हमने पावर दे दी कि वो funds रेज कर सकता है. ही शुड ऑल्सो बी गिवन द रिस्पॉन्सिबिलिटी टू मैनेज फंड्स एफिशिएंटली. आपने उसको पावर तो दी, लेकिन उसके साथ उसको रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दो, क्योंकि अथॉरिटी रिस्पॉन्सिबिलिटी गो हैंड इन हैंड, एक जैसे चलते हैं. अपन सेकंड चैप्टर में प्रिंसिपल पढ़ेंगे, ठीक है. तो अगर आपने अथॉरिटी दी है तो सामने वाले को रिस्पॉन्सिबिलिटी भी दो, अगर रिस्पॉन्सिबिलिटी दी है तो अथॉरिटी भी दो, ठीक है. तो ये होता है कोऑर्डिनेशन विच इज देयर इन ऑर्गेनाइजिंग. नेक्स्ट इज स्टाफिंग.
अब यहाँ पर कोऑर्डिनेशन किसके बीच में चाहिए? बिटवीन द स्किल्स ऑफ वर्कर्स, ठीक है, वर्कर्स की स्किल्स एंड द जॉब्स असाइन टू दैम, efficiency of the workers and compensation. Let's take an example. एक एम्प्लॉई है, ठीक है, एक एम्प्लॉई है हमारे पास, एक एम्प्लॉई जो है क्वालिफाइड है एज MB इन फाइनेंस, एक एम्प्लॉई जिसने MB किया हुआ है फाइनेंस में, ठीक है, शुड जनरली बी गिवन वर्क ऑफ फाइनेंशियल नेचर. ऑब्वियस है ये बंदा जो है इसने फाइनेंस में MB किया हुआ है, वो बट ऑब्वियस उस चीज़ में क्या होगा, एक्सपर्टाइज होगा. तो ऑब्वियस मैं उसको जॉब्स किसके अकॉर्डिंग असाइन करूंगी, किसके अकॉर्डिंग असाइन करूंगी, फाइनेंशियल नेचर की जो भी जॉब्स होंगी उसके एक्सपर्टाइज के अकॉर्डिंग उसको अलॉट करूंगी. मैंने लास्ट टाइम भी एग्जांपल दिया था, कोई अनस्किल्ड वर्कर को मैं कंप्यूटर डिपार्टमेंट, टेक्नोलॉजी डिपार्टमेंट में नहीं डाल सकती अनलेस एंड अनटिल उसको पूरी नॉलेज नहीं है, राइट. अब नेक्स्ट आते हैं हमारा डायरेक्टिंग, राइट. अब डायरेक्टिंग में कोऑर्डिनेशन किसके बीच में चाहिए? It's among the orders, instructions and suggestions between superior and subordinate. For example, अगर एक मैनेजर था, ठीक है, उसने सबॉर्डिनेट्स को इंस्ट्रक्ट किया, मोटिवेट किया, सुपरवाइज किया उसके काम में, तो ये कोऑर्डिनेशन ही हुआ ना कि आपने काम तो दे दिया, लेकिन अगर आप प्रेज नहीं कर रहे हो उस चीज़ के लिए, अप्रिशिएट नहीं कर रहे हो, उनको फॉलो अप नहीं कर रहे हो, उनको ध्यान नहीं दे रहे हो, उनको मोटिवेट नहीं कर रहे हो, तो क्या सोचेंगे, हमारे ध्यान नहीं देते, कुछ भी कर लो कोई फ़र्क नहीं पड़ता, कोई नहीं देखेगा. ऐसा नहीं है. अगर प्रॉपर कोऑर्डिनेशन बैठेगा ना, सुपीरियर सबऑर्डिनेट, अच्छी रिलेशन, एक अच्छी बॉन्डिंग होनी चाहिए उनके बीच में ताकि काम अच्छे से हो, राइट. अब कंट्रोलिंग क्या होता है? कंट्रोलिंग में हम स्टैंडर्ड और एक्चुअल को कंपेयर करते हैं, करेक्शन ऑफ डेविएशंस एंड अचीवमेंट ऑफ ऑब्जेक्टिव. फॉर एग्जांपल, if the actual output falls short of planned targets, then corrective action must be taken to ensure that plans coordinate with actual performance. अब इसका मतलब क्या है? सपोज फॉर एग्जाम्पल मैंने अपना प्लानिंग की थी, लास्ट टाइम बताया था कि मुझे 1000 यूनिट्स प्रोड्यूस करनी है, ठीक है, बट फॉर सेक 900 यूनिट्स ही प्रोड्यूस हुई, तो वो 100 यूनिट्स जो प्रोड्यूस नहीं हुई. अब मैंने सोचा था, मेरा प्लान था, मेरा स्टैंडर्ड था, ठीक है, और ये एक्चुअली निकला, ये डेविएशन निकला. अब मैंने जो प्लानिंग करी उसके बीच में क्या ऐसा रह गया, क्या ऐसा डिफरेंस आ गया कि मेरा एक्चुअल बहुत कम निकला, मेरी प्लानिंग के अकॉर्डिंग क्यों नहीं हो पाया? क्योंकि कोऑर्डिनेशन नहीं था. तो इस डेविएशन के आसरे वो लोग क्या करेंगे, कोऑर्डिनेट करेंगे अपने एक्चुअल परफॉर्मेंस के अकॉर्डिंग, राइट. क्लियर. नाउ नेक्स्ट इज, अपन ने समझ लिया नीडेड इन ऑल मैनेजमेंट फंक्शंस. होप आई एम क्लियर विद दिस. नाउ विल स्टडी अबाउट कोऑर्डिनेशन इज नीडेड एट ऑल लेवल्स. हर लेवल पे चाहिए. हमको पता है 3 लेवल्स होते हैं, टॉप लेवल, मिडिल लेवल एंड लोअर लेवल. अब टॉप लेवल needs coordination to integrate activities of organization for accomplishment of goal. उनको सारी एक्टिविटीज़ को एक साथ चलाना है. टॉप लेवल को क्या करना है? हर एक्टिविटी को कोऑर्डिनेट करके चलना है जो गोल को अचीव करने में हेल्प करे. मिडिल लेवल को एफर्ट्स को करना है, एफर्ट्स ऑफ डिफरेंट सेक्शन एंड सब सेक्शन, ठीक है. अब क्या बोला मैंने? टॉप लेवल को किसका ध्यान देना है? एक्टिविटीज़ का ध्यान देना है, उनको इंटीग्रेट करना है. मिडिल लेवल को उनके डिपार्टमेंट्स, उनके सेक्शंस जो है उसके बीच में कोऑर्डिनेट करके चलना है. और लोअर लेवल को वर्कर्स के साथ कोऑर्डिनेट करके चलना है कि वो एज पर प्लान्स काम कर रहे हैं कि नहीं कर रहे हैं, क्योंकि डायरेक्शन मैंने आपको पहले लेवल्स बताए थे, है ना. तो टॉप लेवल किसके साथ कोऑर्डिनेट करेगा? एक्टिविटीज़ के साथ. सारी एक्टिविटीज़ एक जैसी चल रही हैं कि नहीं चल रही हैं. मिडिल लेवल एफर्ट्स देखेगा सारे सब सेक्शंस के. और फाइनली जो लोअर लेवल है वो क्या देखेगा? एक्टिविटीज जो वर्कर्स की वो कोऑर्डिनेट कर पा रहे हैं कि नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, टू इंश्योर दैट वर्क प्रोसीड्स एज पर प्लान्स. अब फाइनली हम क्या कंक्लूड कर सकते हैं? दैट कोऑर्डिनेशन इज कंसर्न विद ऑल द फंक्शंस एंड लेवल्स ऑफ मैनेजमेंट. हम देख सकते हैं कोऑर्डिनेशन जो है हर फंक्शन, हर लेवल के साथ है, इसलिए इसको सेपरेट फंक्शन नहीं बोला है, ठीक है. इट्स नोन एज, इट्स टर्म्ड एज एसेंस ऑफ मैनेजमेंट. होप आई एम क्लियर विद दीज, ठीक है. Thanks for watching everyone. You can, if you have any doubts regarding any topic, so आप comment section में type कर सकते हैं. Thanks for watching.